हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल ईगल आयुर्वेदा पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूखी खांसी, शुष्क खांसी और एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, नाक का बहना या गले में खराश जैसी समस्याओं को घर बैठे कैसे दूर कर सकते हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। बने रहे आप वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा इसी तरह की नई नई जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, सूखी खांसी, शुष्क खांसी और एलर्जी जैसी गंभीर समस्याओं के लिए बायोकॉफ न्यू सिरप बेहद फ़ायदेमंद है। आमतौर पर बायोकॉफ न्यू सिरप गले में खरखरेपन, जुकाम, फ्लू, एलर्जी और गले में इरिटेंट के समस्याओं से छुटकारा दिलाता है। बायोकॉफ न्यू सिरप में 3 दवाओं का मिश्रण है, जैसे कि फिनाइलेफ्रिन, क्लोरफेनेरामाइन मेलेट और डेक्सट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड। इस तरह की फार्मूला इस दवाई में शामिल है, जो सूखी खांसी और शुष्क खांसी को दबाता है। साथ ही साथ एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक का बहना, आंखों से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। दोस्तों, बायोकॉफ न्यू सिरप का उपयोग 5 से 10 साल तक के उम्र के बच्चों में 5 ml की मात्रा में सुबह शाम खाना खाने के बाद सेवन कराएं और नौजवान और बुजुर्ग लोग 10-10 ml की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें, जिससे आपको भरपूर लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, बायोकॉफ न्यू सिरप का उपयोग गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं चिकित्सक की सलाह पर करें। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि इस सिरप का सेवन गंभीर बीमारी से ग्रस्त रोगी चिकित्सक की सलाह पर करें। दोस्तों, बायोकॉफ न्यू सिरप नज़दीकी दवाखानों या फिर ऑनलाइन के माध्यम से आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, बायोकॉफ न्यू सिरप के सेवन के बाद घबराहट, सिर में दर्द, मुंह में सूखापन, सीने में जलन, चक्कर आना, कमजोरी, इस तरह की समस्या आती है तो आप तुरंत ही नज़दीकी चिकित्सक से संपर्क करें, क्योंकि ये सभी समस्या इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट हैं। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर भी करें, ताकि जानकारी दूसरे भाई बहनों को मिल सके। धन्यवाद।